कैसे लग रहा है यहाँ पर आके? सब कोई रांची से आए हैं क्या? फेबुलस जगह है, मतलब अच्छा जगह है। यहाँ पर आपको मतलब ज़्यादा डेंजर जोन भी नहीं है। सैंड भी मिल जाएंगे, रॉक्स भी मिल जाएंगे, जंगल भी मिल जाएंगे। है यहाँ पे काफ़ी अच्छा, और थोड़ा सा लेकिन रांची वासियों के लिए थोड़ा दूर पड़ जाता है। हाँ वो